हाय गाइस, PS5 कंट्रोलर में कोई इशू फेस कर रहे हैं आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। सारे इश्यूज रिपेयरेबल है PS5 रिमोट के, चाहे वो जॉयस्टिक इशू है, बटन्स का इशू है, या एक्स काम नहीं कर रहा है, ट्रायंगल काम नहीं कर रहा है, सर्कल काम नहीं कर रहा है, सारे इश्यूज रिपेयर हो जाते हैं गाइस। ओके, PS5 में कोई प्रॉब्लम आ रही है, ओवर हीटिंग का प्रॉब्लम आ रहा है, डिस्प्ले नहीं आ रहा है, ब्लू लाइट ऑफ डेथ है, या PS5 क्रैश हो जाता है थोड़े टाइम यूज़ करने के बाद, लेट अस नो गाइस। DM करें, व्हाट्सएप करें, कॉल करें और सर्विस बुक करें। Thank you for your time, guys. Have a nice day.